दोस्तों अगर आपने इस पेड़ के पास जाकर अपना कान लगाया तो आपको भगवान श्री कृष्ण नजर आएंगे। जी हाँ दोस्तों, ये कोई मजाक नहीं है, बल्कि वृंदावन के बंसीवट में मौजूद इस बरगद के पेड़ से भगवान श्री कृष्ण के बांसुरी की आवाज आती है। बताया जाता है कि भगवान श्री कृष्ण जब छोटे थे तब उस समय वे इसी पेड़ की टहनी पर बैठकर अपनी गायों को बांसुरी बजाकर बुलाया करते थे। यही नहीं बल्कि भगवान श्री कृष्ण अपना अधिकतर समय इसी पेड़ के आसपास बिताया करते थे और साथ ही साथ अलग अलग लीलाएं भी किया करते थे, जिसके चलते इस पेड़ के अंदर एक दिव्य ऊर्जा उत्पन्न हुई थी। और भगवान श्री कृष्ण के बाद इस पेड़ के नीचे कई सारे ऋषि मुनियों ने बैठकर तपस्या भी की थी, जिसके चलते ये आम सा दिखने वाला पेड़ चमत्कारी पेड़ बन गया। यहाँ तक कि कई सारे वैज्ञानिकों ने इस पेड़ के ऊपर रिसर्च भी किया और फिर उन्होंने भी माना कि इस पेड़ के अंदर कोई ना कोई ऐसी एनर्जी है जिसके कारण पेड़ के अंदर से भगवान श्री कृष्ण की बांसुरी की आवाज सुनाई देती है। इसलिए जब भी आप वृंदावन जाओ तो बंसीवट के इस बरगद के पेड़ के पास जरूर जाना। दोस्तों कमेंट में जय श्री कृष्ण लिखकर इस सनातनी चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जय श्री कृष्ण।